हाय गाइस, वेलकम बैक। आई एम आर के रंजन एंड यू आर वाचिंग इंग्लिश विद आर के रंजन। आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है बॉडी साउंड्स। वैसे हमने साउंड्स बहुत सारे सुने होंगे, है ना, डिफरेंट काइंड्स ऑफ साउंड्स। तो लेकिन आज जो हम साउंड्स के बारे में बात करने वाले हैं जिसे हमारे बॉडी प्रोड्यूस करती है ना, मतलब हमारे बॉडी से निकलने वाले जो साउंड होते हैं उसे हम आज देखेंगे। ऐसे बहुत सारे साउंड्स होते हैं जो हमारे बॉडी से निकलते हैं लेकिन उनका वर्ड जो है आपको नहीं पता है। तो चलिए मैं इसको लेकर आया हूं आपके सामने और अंत तक बने रहें इस वीडियो का, क्योंकि अंत में आज जो है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्ड बताने वाला हूं, है ना, जो कि आप डेली लाइफ में मतलब उसका हिंदी वर्ड तो यूज करते हैं लेकिन उसका इंग्लिश आपको नहीं पता है। तो आज मैं उसे बताने वाला हूं। तो अगर आपने अब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। क्लियर? तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो देखते हैं अब हम लोग इसमें क्या है, बॉडी साउंड्स। दैट मीन्स ऐसा साउंड्स जो हमारे बॉडी से प्रोड्यूस करे, हमारे शरीर से जो साउंड्स निकलता है उसे हम क्या बोलते हैं, बॉडी साउंड्स। तो सबसे पहला जो वर्ड है ये वर्ड है स्नीज। नंबर फर्स्ट देखा जाए, स्नीज, SNEEZE, है ना। स्नीज, स्नीज जो है इसका अर्थ होता है छींकना। इसका अर्थ क्या होता है, छींकना। तो देखिए, छींकना। एक बात बता दो कि ये जो वर्ड है ये आपका जो है वर्ब भी है और क्या है, नाउन भी है। तो इसे छींक भी बोल सकते हैं या छींकना भी बोल सकते हैं या फिर छींक आना भी बोल सकते हैं। दैट मीन्स ये वर्ब और नाउन दोनों का काम करता है। क्लियर? तो अब जैसे हम देखते हैं कि स्नीज, स्नीज का अर्थ क्या हो गया, छींकना। अब जैसे हम बोले क्या, आई एम स्नीजिंग अ लॉट। अब यहां पे देखिए, आई एम स्नीजिंग अ लॉट, इसका अर्थ क्या हुआ, उस चीज को देखा जाए, इसका अर्थ क्या हुआ कि मैं बहुत ज्यादा छींक रहा हूं। क्लियर? जैसे ही वॉज स्नीजिंग अ लॉट इन द क्लास, दैट मीन्स वह क्लास में बहुत ज्यादा क्या कर रहा था, छींक रहा था। तो इस तरह से आप इसका जो है सेंटेंसेस बना सकते हैं। क्लियर? अब यहाँ पे देखिए, तो इसका अर्थ क्या हो गया, आई एम स्नीजिंग अ लॉट, मतलब मैं बहुत ज्यादा छींक रहा हूं। नेक्स्ट वर्ड है क्या, इस चीज को समझिए। नेक्स्ट वर्ड हमारा जो है ये है कफ। ये इसको क्या पढ़ेंगे, कफ, COUGH। इसका अर्थ क्या होता है, कफ, है ना। तो इसका अब यहाँ पे देखिए, कफ, कफ का हिंदी क्या होता है वो चीज देखिए, खांसी, है ना, खांसी या फिर खांसना। क्लियर? तो इसको भी आप जो है दोनों तरह से यूज कर सकते हैं, एज ए नाउन भी और एज अ वर्ब भी। तो जैसे अगर एग्जांपल अगर हम दें, क्या उस चीज को समझिए। देखिए, अगर हम बोले ही वॉज कफिंग, ही वॉज कफिंग इन द क्लास। तो गौर से देखिए, तो कफ का अर्थ क्या हो गया, खांसी या फिर खांसना। तो ही वॉज कफिंग इन द क्लास, दैट मीन्स वो जो है क्लास में खांस रहा था। क्लियर? तो यहाँ पे क्या हो गया, वह क्लास में खांस रहा था। तो दूसरा हो गया। अब हम तीसरा वर्ड देखते हैं। तीसरा वर्ड क्या है, गौर से देखिए, बेल्च। इसको क्या पढ़ेंगे, बेल्च, BELCH। बेल्च जो है ये जो है एक बहुत ही अच्छा वर्ड है और इसका जो है बहुत ज्यादा यूज होता है। पर आप लोगों से बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जिसे इनका हिंदी नहीं पता होगा। इसका अर्थ क्या होता है, डकार। बेल्च का अर्थ क्या होता है, डकार या फिर डकार लेना। तो देखिए, डकार लेना, या फिर इसे जो है हम क्या बोल सकते हैं कि डकार भी बोल सकते हैं। अगर डकार बोलेंगे तो नाउन हो जाएगा, अगर डकार लेना बोलेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वर्ब हो जाएगा। जैसे अगर हम बोलें वी बेल्स आफ्टर ईटिंग, वी बेल्स आफ्टर ईटिंग। अब यहां पे देखिए, इसका अर्थ क्या हुआ, हम लोग खाने के बाद डकार लेते हैं। इसका अर्थ क्या हुआ,
हम लोग खाने के बाद डकार लेते हैं। तो क्या बोलेंगे? वी बेल्स आफ्टर ईटिंग। क्लियर? चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड देखिए, ये वर्ड भी बहुत ज्यादा यूज होता है ना। तो क्या हिंदी होता है वो चीज हम बता रहे हैं, तो उस चीज को समझिए कि बेल्स का अर्थ जो होता है वो होता है हिचकी। हिचकी या फिर हिचकी लेना। क्लियर? तो ये भी क्या है? नाउन भी है और वर्ब भी है। क्लियर? ये क्या है? नाउन भी है और वर्ब भी है। तो इसका हिचकी भी बोल सकते हैं या फिर हिचकी लेना भी जो है क्या कर सकते हैं, इसे बोल सकते हैं। तो अब यहां पे समझिए, क्या इस चीज को देखिए, ही जैसे आई, इसको देखिए, इसका स्पेलिंग क्या है? HICCUP, हिकअप। HICCUP, हिकअप। क्या पढ़ेंगे इसको? हिकअप। तो जैसे अगर बोलते हैं आई हिकअप, आई हिकअप डेली, तो दैट मीन्स इसका अर्थ क्या हुआ? मैं हर रोज हिचकी लेता हूं। इसका अर्थ क्या हुआ? मैं हर रोज हिचकी लेता हूं। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है? यौन। इसको क्या पढ़ेंगे? यौन। YAWN, इसको क्या बोलते हैं? यौन। क्लियर? तो क्या इसका प्रोनाउंसिएशन होगा? यौन। क्लियर? तो अब यहां पे देखा जाए कि इसमें जो है इसका हिंदी क्या होता है? इसका अर्थ होता है उबासी लेना। क्या होता है? उबासी लेना। नॉर्मली ऐसा होता है कि जब हम सोकर जागते हैं और नींद पूरा नहीं होता तो इस तरह से करता, इस तरह से जो साउंड हम प्रोड्यूस करते हैं, तो उसे ही हम लोग जो है क्या करते हैं, क्या बोलते हैं? यॉन्स। क्लियर? तो अब यहाँ पे देखा जाए कि इसका जो है क्या मीनिंग है, उस चीज को हम लोग जानते हैं। इसका अर्थ क्या हुआ? उबासी लेना। उबासी लेना। क्लियर? अब यहां पे देखा जाए, अब इसमें देखिए ये अक्सर जो है क्या होता है कि दैट मीन्स जो है इसमें स्टूडेंट क्या करता है? क्लास के दौरान भी लेता है। तो जैसे अगर हम बोले ही yawns ड्यूरिंग द क्लास, तो देखिए क्या बोले? ही yawns ड्यूरिंग द क्लास। दैट मीन्स वो क्लास के दौरान, दैट मीन्स वो क्लास के दौरान उबासी लेता है। तो क्या हो गया? वो क्लास के दौरान जो है उबासी लेता है। नेक्स्ट देखिए क्या है? स्नोर। ये जो है एक बहुत ही बुरी आदत है ना, जो कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि सोने के बाद जो है क्या लेते हैं? खराटे लेते हैं, है ना। क्या लेते हैं? खराटे लेते हैं। तो उसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं? स्नोर, है ना। खराटे लेना, तो इसका अर्थ क्या होता है? खराटे लेना। क्लियर? तो अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं स्नो। स्नोर का अर्थ क्या हो गया? खराटे लेना। अब यहाँ पे जैसे अलग से हम देखते हैं इसका, जैसे एग्जाम्पल क्या था? ही वॉज snorting in the क्लास। अब देखिए ही वॉज स्नोरिंग इन द क्लास, दैट मीन्स इसका अर्थ क्या हुआ? कि वो क्लास में जो है क्या ले रहा था? कि मतलब खराटे ले रहा था। क्लियर? तो अभी तक हमने क्या देखा? स्नीज, इसे क्या पढ़ेंगे? स्नीज। इसे क्या पढ़ेंगे? कफ। इसे क्या पढ़ेंगे? बेल्स। इसे हिकअप। इसको क्या पढ़ेंगे? यॉन। और इसको क्या पढ़ेंगे? स्नो। अब नेक्स्ट वर्ड की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट वर्ड क्या है, उस चीज को देखिए, आप इसे लिख सकते हैं। और ये एक ऐसा वीडियो बनाया है मैंने जो कि आप डेली लाइफ में इसका यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये सब चीज ऐसा है कि हम डेली लाइफ में जो है इसका सामना करते हैं, है ना। तो चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट वर्ड जो है वो देखिए क्या है, उस चीज के बारे में हम जानते हैं और समझिए अच्छी तरह से, और इसे आप नोट कर लेंगे और ये सब चीज आप जो है याद भी कर लेंगे, क्योंकि ये जो है आपको हमेशा जो है आपको इसका सामना करना पड़ता है। हमेशा आपके लाइफ में जो है ये सब वर्ड का जो है क्या होता है?
यूज होता है। लेकिन अगर आपको इंग्लिश वर्ड नहीं पता था तो आप हिंदी में इसका यूज किया करते थे, लेकिन अब जैसे ये वीडियो देखने के बाद आपको इसकी इंग्लिश आ गई तो आप डेफिनेटली इसका जो है इंग्लिश यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या उस चीज को। देखिए 7 नंबर वर्ड जो है, 7 नंबर वर्ड है क्लैप, CLAP। गौर से देखिए CLAP, क्लैप। क्लैप का अर्थ क्या होता है, गौर से देखिए, ताली बजाना। अब यहां पे देखिए ताली भी होता है ना, और ताली बजाना भी होता है। क्लियर। अब जैसे देखा जाए क्या है, इस चीज को समझिए। जैसे वी आर क्लैपिंग, वी आर क्लैपिंग देयर, वी आर क्लैपिंग देयर, मतलब हम लोग वहां ताली बजा रहे थे। क्लियर। इसका अर्थ क्या हुआ, हम लोग वहां ताली बजा रहे थे, तो क्या हो गया CLAP, क्लैप। क्लैप मीन्स क्या होता है, ताली बजाना। नेक्स्ट नंबर 8, दैट्स, ये वही वर्ड है जिसके बारे में मैं शुरू में बताया था कि मतलब अंत में बताऊंगा। तो देखा जाए ये वर्ड क्या है, फार्ट, FART, अननेसेसरी साउंड। क्लियर। ऐसा साउंड जो कि कहीं पर भी जो है आप जो है एम्ब्रेसिंग फील कर सकते हैं कहीं भी, है ना। तो देखा जाए फार्ट, फार्ट का अर्थ क्या होता है उस चीज को समझिए। इसका अर्थ होता है पादना या फिर पाद। क्लियर। तो अब देखिए इसका अर्थ क्या है कि मतलब जो फार्ट, FART, फार्ट, फार्ट का अर्थ क्या होता है, पादना या फिर क्या होता है, पाद। तो अब यहाँ पे देखिए कि इसमें जैसे हम सेंटेंस अगर बनाते हैं तो यहाँ पे देखिए अगर हम सेंटेंस बोलें, डोंट फार्ट इन द पब्लिक प्लेस, है ना, डोंट फार्ट इन द पब्लिक प्लेस। तो इसका अर्थ क्या हो गया कि दैट मीन्स सार्वजनिक स्थान पर जो है मत पादना, है ना, मतलब सार्वजनिक स्थान पे मत पादो। या फिर इसे हम ऐसे भी बोल सकते हैं, डोंट फार्ट हियर, दैट मीन्स यहां मत पादो। क्लियर। तो सुनने में बोरिंग लग रहा है, लेकिन अब वर्ड है तो जानना तो पड़ेगा ही ना, है कि नहीं। अच्छा वर्ड हो या बुरा हो, जानना तो सब चीज है, हर चीज है आपको, है कि नहीं। तो आपको इसमें जो है ये जो है 8 वर्ड्स जो है आपको बताया गया है ना। ये जो है बॉडी साउंड का पार्ट 1 है। तो इसमें बहुत सारे ऐसे बॉडी साउंड्स है जिसके बारे में जो है इस वीडियो में मैंने बात नहीं किया है, जो इसके पार्ट 2 में मैं बात करूंगा, है ना। तो इसे जो है आई होप कि आप लोगों को ये वर्ड सब जानकर जो है अच्छा लगा होगा। आई होप कि आपको ये वीडियो जो है क्या पसंद आया होगा, है ना। क्लियर। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज मेरे वीडियो को जो है क्या करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और इसमें कमेंट भी करेंगे। अगर आपने अब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, दैट मीन्स नेक्स्ट वीडियो में बॉडी साउंड का पार्ट 2 के साथ। उसमें और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग वर्ड्स के साथ हम मिलेंगे। थैंक यू।